नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो के 13 टर्बो 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आप अपने ओप्पो के 13 टर्बो 5G फ़ोन के साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सेटिंग कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप ओप्पो के टर्बो 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी साउंड इंक्रीज हो जाता है। अब आपको बैक आना है, यहाँ पर ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा तो आपको ऊपर सर्च करना है, मोनो ऑडियो आपको लिख के ओके कर देना है। उसके बाद आपको यह सेटिंग मिल जाएगा। आपको इस सेटिंग को इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मोनो ऑडियो मिल जाता है। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। तो यदि आपको अपन ओप्पो के 13 टर्बो 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना होगा तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन करते ही आपका साउंड बहुत इंक्रीज हो जाएगा। यह आपकी आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। आपको नीचे आना है, यहाँ पे अबाउट डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो आपको अबाउट डिवाइस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने बाद आपको वर्जन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने बाद आपको सबसे ऊपर बिल नंबर या वर्जन नंबर मिलेगा, इस पर 7 बार क्लिक करेंगे डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको बैक आना है। यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग या एसेबिलिटी का ऑप्शन मिलता है तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना। आप डायरेक्ट ऊपर सेटिंग के ऊपर सर्च कर देंगे डेवलपर ऑप्शन, तभी ये सेटिंग मिल जाएगा। तो अब आपको इसमें नीचे आना है। चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो आपको यहाँ पर नीचे आने बाद एक सेटिंग मिलेगा इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका स्पीकर फटा हो चाहे साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक का सेटिंग करना है। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। और ऐसे तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।